क्या बोलती पब्लिक 2025 में क्या देखा? वक्त से पहले मानसून देखा, मई के महीने में जून देखा, सड़क पे नेता का हनीमून देखा, हनीमून पे दूल्हे का खून देखा, पहलगाम में गोली अंधाधुन देखा, धर्म पूछ के मारा चुन चुन देखा, ऑपरेशन सिंदूर देश का जुनून देखा, पाकिस्तान को किया हमने सुन देखा, दोगला बेवफा सनम देखा, शादीशुदा आंखों को नम देखा, लड़कों के चेहरों पे गम देखा, क्योंकि लाश से भरा हमने ड्रम देखा, आरसीबी का फाइनल मैच देखा, लॉरेंस और एमिवे का क्लैश देखा, इसके आगे सोचा कोई अच्छी न्यूज आएगी पर एयर इंडिया का प्लेन क्रैश देखा। 2025 आधा अभी बाकी है, बस कर खुदा इतना भी काफी है। 2025 आधा अभी बाकी है, बस कर खुदा इतना भी काफी है।